अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये देखें माशाल्लाह हमारे बेसमेंट की छत की तैयारी शुरू है, भराई शुरू है। तो स्टील मुकम्मल तौर पर फिक्स कर दिया गया है और ये देखें स्टील की बारों के नीचे गट्टियाँ भी दे दी गई है, क्योंकि गट्टियाँ देना ना भूलना, इससे अच्छी तरह कंक्रीट के नीचे कवर आ जाता है, तो बाइंडिंग अच्छी तरह हो जाती है। ये देखिए, और पाइपों का जाल भी बिछा दिया गया है आपके सामने। अस्सलाम वालेकुम।